Okay, so good evening team. Time recording has been started. So today what we see is, today we see the MongoDB, what is MongoDB, why we use it, and then we see how we use it. Okay, so we'll see what, why, and how. So what is MongoDB basically? So MongoDB is basically a NoSQL database. A NoSQL database means there is no SQL involved in it. NoSQL database means there is no database. NoSQL DB means there is no table, there is no row, there is no column. Okay, so data is not stored in MongoDB in rows and columns. When you fetch the data, there is no SQL query associated. Correct? You are not at all firing any query on the SQL DB. Correct? So NoSQL simply means there is no SQL. There is no structured query language. Okay? There is no database, no rows, no columns, no tables. Then how the data is saved basically. So in MongoDB, NoSQL DB, the data is saved as document basically. Okay, as object. So data will be stored as object, correct? As object, an object will be in a JSON format. Your object will be in a JSON format basically. So one good example of JSON format object is, let me just show it to you. Okay, so if you can see on my screen, if I wanted to save the data, so data, I will be saving the data like this in a JSON, you know, object, like title equals to mean and is completed equals to true. So you all are aware of JSON object, right? You all are aware of JSON object, yes or no? Correct team? So data will be saved in a JSON object format. Just like an object format, which is supposed to be a JSON object, right? So that's how basically we save the data. Now, when you save the record, one object ID, that is the uniquely identified ID, one object ID will be associated with the object automatically, so that we can pick that record, so that we can pick that object anytime, whenever we want, right? Just like a primary key, and your record will be saved as object, as a JSON object, right, in the document. So because since there is no SQL involved in it, that is why MongoDB is thousand times faster than any other database, than any other RDBMS, right? In RDBMS, the biggest challenge is when you keep on storing the data. Okay, let me ask you this question. Why this NoSQL all of a sudden came into picture? Any idea? Any guesses? We were doing great with RDBMS. हम लोग data store कर रहे थे, data TBs और GBs में और TBs में store हो रहा था. It was very very well, you know, it was very well sorted. कोई issue नहीं था. तो फिर all of a sudden what was the requirement? Why there is a requirement of MongoDB? Why there is a requirement of NoSQL structure first of all? MongoDB तो एक product है. MongoDB is just a product which follows NoSQL approach. But ये NoSQL approach IQ, why we need this NoSQL approach? Any idea? Team? Any guesses? हम लोग banking domain में या product domain में या e-commerce में data save कर रहे थे easily. कोई issue नहीं था, RDBMS था, data save हो रहा था. So all of a sudden इस NoSQL का क्या requirement था? What was the actual usage or is a requirement of this NoSQL? Any idea? No issues. Don't worry. Don't worry about right or wrong. Just give an educated guess. Why? Why? क्योंकि मतलब डेटा जो है मतलब बहुत ज़्यादा मतलब बिग डेटा मतलब अमाउंट ट्रिलियंस ऑफ अमाउंट में डेटा होगा तो इसके लिए यूज़ करें. Correct. But trillions में जो TBs में GBs में डेटा हम सेव कर रहे थे वो तो सेव हो रहा था ना तो ड्रॉबैक क्या हो रहा था मतलब प्रॉब्लम क्या आ रही थी अब स्पेशली लास्ट 10 इयर्स में ऐसा क्या हुआ कि जो डेटा हम आराम से सेव कर पा रहे थे तो अब हमें जो है मतलब अप्रोच चेंज करनी पड़ी सर एक ये स्कीमा ऐसा है तो इजीली हम नई कॉलम वाला ऐड कर सकते हैं उसी डेटाबेस में मतलब डायनेमिक इजीली ओके अगेन तुम क्या बता रहे हो कि इसको कैसे करते हैं मैं वाई पूछ रहा हूँ नो इश्यूज गुड ट्राई वेरी वेल ट्राई
ओके वेरी गुड. सो रीजन बताता हूँ. अच्छा टिल लास्ट 10 इयर्स व्हाट वाज हैपनिंग इज वी वर यूजिंग द डेटा फॉर द पर्पस ऑफ वी वर यूजिंग द डेटा टिल आई मीन 5, 6 years, 7 years, 10 years पहले तक भी वी वर यूजिंग द डेटा फॉर वी वर सेविंग द डेटा फॉर द पर्पस ऑफ सेविंग ओनली. गेटिंग पॉइंट. हम डेटा को क्यों क्या क्या करने के लिए सेव करते थे कि सेव कर रहे हैं हम डेटा को. व्हाई व्हाट वी यूज्ड टू डू इज वी यूज्ड टू सेव डेटा. लास्ट 10 इयर्स से क्या हो रहा है. लास्ट 10 इयर्स से क्या हो रहा है. एआई एडवांस हो गई है तो प्रोसेसिंग ज्यादा करनी है हमें. हाँ तो क्या हो रहा है लास्ट 10 इयर्स से क्या हो रहा है. क्या रिक्वायरमेंट है. गुड. यू टच द राइट नोड. बोलो. एक छोटा सा एग्जांपल लेते हैं. अभी तक जो बैंकिंग का प्रोसीजर था राइट जो बैंकिंग थी वो सिर्फ बैंक तक थी. करेक्ट. राइट. तो उसमें सिर्फ बैंक ही सब ऑपरेट करता था. सो डेटा क्या था. बैंक में के डीबी में डेटा था और बैंक ही यूज करता था. डिस्ट्रीब्यूटेड डेटा मैनेजमेंट सिस्टम नहीं था. और आई शुड से आई मीन राइट टेक्निकल वर्ड वुड बी डेटा की रिक्वायरमेंट जो फेचिंग है. फेचिंग ऑफ द डेटा. डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ द डेटा. राइट. इंफॉर्मेशन देना. गिविंग इंफॉर्मेशन फ्रॉम द डीबी वॉज नॉट दैट मच रिक्वायर्ड. और अगर था भी रिक्वायर्ड था भी सो दैट टू ओनली टिल लिमिटेड पॉइंट्स. जैसे केपीआई वाला पॉइंट तुमने ऐड किया. वेरी वेल सेड. कि नॉलेज ट्रांसफर नहीं था. करेक्ट. इंफॉर्मेशन ट्रांसफर इतना नहीं था. बट अगर आज का तुम सिनेरियो देखो. सो टुडे वी आर लिविंग इन एरा वेयर वी नीड इंफॉर्मेशन एवरीवेयर. वी नीड इंफॉर्मेशन ऑफ एवरीथिंग. करेक्ट. अब बैंक जो है वो बैंक तक लिमिटेड नहीं है. बैंक जो है तुम्हारे एपीआई तुम्हारे एप्स में आ गया है. तुम्हारे वेबसाइट्स में आ गया. एक और छोटा एग्जाम्पल लेते हैं. आज ई कॉमर्स है. पहले ई कॉमर्स कैसा होता था. पहले ई कॉमर्स होता था कि एक ईआरपी होती थी जिसमें मिलियंस ऑफ प्रोडक्ट्स जो है सेव रहते थे. आज ई कॉमर्स कहाँ आ गया. आज ई कॉमर्स ऑनलाइन आ गया. ऑनलाइन का मतलब क्या हुआ. ऑनलाइन का मतलब क्या हुआ. जो प्रोडक्ट्स पहले एक एडमिन देखता था कि मेरे पास कितने टी शर्ट्स हैं कितने जीन्स हैं कितने इलेक्ट्रॉनिक हैं कितने अपेरल्स हैं कितने यू नो एसेसरीज हैं. जो एडमिन देखता था आज वो ओपन फॉरम ओपन डोमेन में है. राइट. यू गो टू अमेजोन यू गो टू ऑल दीज फ्लिपकार्ट ऑल दीज ऑनलाइन शॉपिंग साइट्स और तुम वहां पर सारे उनके मिलियंस ऑफ प्रोडक्ट्स जो तुम उनके देखते हो. एम आई राइट. यस और नो. यस और नो. तो पहले क्या होता था. पहले सिर्फ एडमिन दिखता था. तो एडमिन दिखता था. एडमिन के पास ही डेटाबेस होता था. एडमिन एक सिंगल यूजर होता था. राइट. उसको अगर टाइम लग भी रहा है फेच करने में. अब मेन प्रॉब्लम पे आता हूँ. अब उसको अगर मिलियंस ऑफ प्रोडक्ट्स में सर्च करने में टाइम लग भी रहा है सो वॉट. मीन ही इज एन एडमिन. कोई प्रॉब्लम तो है नहीं. दैट इज वॉट ही इज डूइंग. दैट इज वॉट हिज जॉब इज. उसको सर्च करना है प्रोडक्ट. उसको सर्च करना है कि मेरे कौन कौन से प्रोडक्ट्स जो है वो लेट्स से 200 से 400 रुपीज के बीच में है. तो वो सर्च कर रहा है और उसमें उसको अगर 10 मिनट भी लग रहे हैं तो कोई इशू नहीं है. और 10 मिनट क्यों लग रहे हैं उसे. व्हाई इट इज टेकिंग टाइम. बिकॉज इट इज आरडीबी मिस. वो प्रोडक्ट टेबल में से प्रोडक्ट को उठा रहा है लेकिन उस प्रोडक्ट के साथ साथ और जो दूसरी जो आरडीबी मिस का कॉन्सेप्ट क्या है. व्हाट इज द कॉन्सेप्ट ऑफ आरडीबी मिस. जो तुम लोगों ने पढ़ा है तुम्हारा सेम टेक्स्ट बुक कॉन्सेप्ट कि रिलेशनल डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम. अगर मैं प्रोडक्ट उठा रहा हूं. अगर मैंने कोई ऑर्डर चेक किया तो मुझे ऑर्डर मास्टर से भी डेटा लेना है. ऑर्डर डिटेल से भी डेटा लेना है. मुझे प्रोडक्ट सेपरेट टेबल से भी डेटा लेना है. अगर मैं बिलिंग इन्फॉर्मेशन उठा रहा हूँ तो मुझे बिलिंग मास्टर भी चाहिए. बिलिंग डिटेल भी चाहिए. इन्वेंट्री डिटेल भी चाहिए. ऑर्डर डिटेल भी चाहिए. मतलब इन सब टेबल से डेटा फेच करना है. सो आरडीबीएमएस में हमारा रिलेशनल डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम है. विच मीन्स तुम्हें एक टेबल से तुम डेटा नहीं निकाल रहे हो. तुम डेटा निकाल रहे हो और 4-5 टेबल से ज्वाइन क्वेरी लगा के सब क्वेरी लगा के. एम आई राइट. इतना पॉइंट सबको क्लियर हो. आरडीबीएमएस का इज इट क्लियर टू ऑल ऑफ यू. कैन यू ऑल से यस और नो either in the chat or you can speak also. okay great. तो RDBMS का ये concept तो तुम सब लोगों को clear है. इसीलिए अब यही चीज जब तक admin तक थी. मतलब जब तक ये open public domain में नहीं थी तब तक okay था. because अगर मैं as a DBA हूँ या as a company employee हूँ तो अगर मुझे time भी लग रहा है search करने में so what. बट यही चीज सेम कॉन्सेप्ट व्हेन इट कम्स टू ओपन फोरम ओपन पब्लिक आई मीन ऑनलाइन जैसे अमेज़न है.
अब तुम वहां सर्च कर रहे हो, अगर तुम्हें वहां तुम सर्च कर रहे हो कि मुझे एक सपोज आई वांटेड टू हैव यू नो व्हाट यू कॉल इट क्या होते हैं वो ब्लूटूथ यू नो स्पीकर्स करेक्ट और ब्लूटूथ हेडसेट और ब्लूटूथ ईयरफोन और व्हाट यू कॉल इट आजकल जो नए चले हैं आईपॉड्स नहीं ईयरपॉड्स ईयरपॉड्स तो मुझे ईयरपॉड चेक करने बिटवीन 1000 to 2000 रेंज करेक्ट और अगर मुझे 4 मिनट लगते हैं 2 मिनट लगते हैं अगर 1 मिनट भी लगता है सर्च करने में तो तुम उस साइट पे ट्रेवल करोगे उस साइट पे नेविगेट करोगे अगर एक साइट तुम्हें सर्च जो है वो 1 मिनट का सर्च दिखा रही है विल यू नेविगेट यू नो टू दैट साइट अगेन नो राइट आपको एक साइट जो है अगर ज्यादा टाइम ले रही है फेचिंग में रिजल्ट फेचिंग में आपको बहुत टाइम लगा रही है लोडर जो है स्पिनर जो है चल रहा है it is searching, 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 searching. So will you spend time on the site? Answer is no. Correct? आपकी बैंकिंग साइट है अगर वो आपकी ट्रांजेक्शन में टाइम लगाती है तो आप उस साइट पे ट्रेवल करोगे उस साइट पे मतलब नेविगेट करोगे नहीं करोगे राइट सो डिड यू अंडरस्टैंड द प्रॉब्लम आरडीबीएमएस के साथ प्रॉब्लम क्या थी कि जब डेटा ह्यूज हो गया डेटा तो नो डाउट बहुत स्ट्रक्चर्ड फॉर्मेट में है क्योंकि स्कीमा है सो बहुत स्ट्रक्चर्ड फॉर्मेट में डेटा जाता है वेरी गुड बट व्हेन वी फेच दैट डेटा एक्चुअली दैट इज व्हेन इट टेक्स टाइम इफ यू हैव ह्यूज डेटा क्योंकि हमें एक तो सपोज इमेजिन अमेज़न जो है वो अपने मिलियंस ऑफ प्रोडक्ट की टेबल में एक प्रोडक्ट को सर्च कर रहा है कि मुझे एक प्रोडक्ट चाहिए या मुझे प्रोडक्ट की रेंज चाहिए मुझे ईयरबड्स चाहिए ईयरबड्स भी कैसे फिल्टर लगा रहे हैं ईयरबड्स चाहिए जो 1000 से 2000 रुपीस के बीच में तो तुम्हें क्या लगता है सिर्फ एक प्रोडक्ट टेबल में सर्च हो रहा होगा नहीं प्रोडक्ट टेबल के साथ साथ और 2-3 टेबल्स में भी ज्वाइन क्वेरी लगेगी और सर्च होके आएगा सो सर्चिंग इन आरडीबीएमएस इवेंचुअली टेक्स टाइम व्हेन द डेटा इज ह्यूज दैट इज द मेन प्रॉब्लम मेरे बात क्लियर हुई नाउ दिस एग्जांपल यू कैन फिट फॉर एनी ऑफ द साइट एनी साइट एनी नाउडेज साइट टेक एन एग्जांपल ऑफ लास्ट एग्जांपल टेक एन एग्जांपल ऑफ योर नेटफ्लिक्स कितना बढ़िया एग्जांपल है नेटफ्लिक्स का Netflix आज के टाइम में जो है JSON स्कीमा वर्क करता है अगेन NoSQL में वर्क करता है Netflix जो है तो तुम इमेजिन करो Netflix में मिलियंस ऑफ मूवीज हैं मतलब इतनी मूवीज हैं आई गेस मतलब कोई काउंट नहीं है आई मीन यू कैन नॉट इमेजिन हाउ मेनी मूवीज वी हैव वी कैन ओनली से मिलियंस ऑफ मूवीज आर देयर अब जब तुम सर्च करते हो एक्शन जॉनर की कोई मूवी सर्च करते हो लाइक आई वाज गोइंग थ्रू विद एक्शन मूवीज लेट्स से यस्टरडे आई वाज सर्चिंग फॉर one of the action movies, Skyscrapers, right? It has given me result in split of seconds. So can you imagine such fast results in RDBMS? Answer is no. Caching के बिना तो ये possible ही नहीं हो सकता. अगर कोई कहता है yes, so yes, it can be possible, but बिना caching के, caching का मतलब क्या होता है? You have a buffer data. Very simple. Caching मतलब तुम्हारे पास एक already predefined data है, तुम उसमें search कर रहे हो. So, caching के बिना तो ये पॉसिबल ही नहीं हो सकता राइट सो आंसर इज नो डायरेक्ट SQL में सर्च करके डायरेक्ट RDBMS में सर्च करके मिलियंस ऑफ यू नो डेटा वाली टेबल में तुम कुछ सर्च करो एंड यू आर एक्सपेक्टिंग डेटा टू कम इन स्पीड ऑफ सेकंड आंसर इज नो कैन नॉट बी पॉसिबल राइट तो उसके लिए सोल्यूशन निकाला था कि जब तक ये NoSQL नहीं आया था आई एम गिविंग यू दिस इनसाइट दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन उसके लिए सोल्यूशन निकाला लेट्स मेंटेन अ फ्लैट टेबल आप लोगों को फ्लैट टेबल पता है क्या होती है फ्लैट टेबल फ्लैट टेबल मतलब जैसे डेटा आ रहा है एज इट इज स्टोर कर दो जैसे डेटा आ रहा है करेक्ट उसको स्ट्रक्चर्ड फॉर्मेट में डालने की बजाय फॉर एग्जाम्पल मेरे पास एम्प्लॉय का इन्फॉर्मेशन आया अब एम्प्लॉय की इन्फॉर्मेशन में एम्प्लॉय का एड्रेस होता है एड्रेस फिर फर्दर ब्रेक डाउन होता है एड्रेस में सिटी आता है स्टेट आता है कंट्री आता है राइट एरिया आता है ऐसी हॉबीज एम्प्लॉय हॉबीज हॉबीज में हॉबीज वन हॉबी टू हॉबी थ्री हॉबी फोर हॉबी फाइव और अगर आप लोगों ने RDBMS कॉन्सेप्ट पढ़ा हो सो यू वुड बी नोइंग इट कि इसमें नॉर्मलाइजेशन फॉर्म्स होती है पढ़ा किसने नॉर्मलाइजेशन हैव यू गाइस हर्ड अबाउट नॉर्मलाइजेशन नहीं किसने नहीं पढ़ा मैं फिर उस टॉपिक को टच नहीं करूंगा ना डोंट वरी किसको नहीं पता नॉर्मलाइजेशन क्या होती है सबको पता है नॉर्मलाइजेशन क्या होती है चलो मैं एक छोटा सा ब्रीफ
इंट्रो दे देता हूँ नॉर्मलाइजेशन का. नॉर्मलाइज का मतलब होता है डेटा को नॉर्मलाइज करना, सेग्रीगेट करना. एक बेसिक नॉर्मलाइजेशन फॉर्म लेते हैं, 1NF. फर्स्ट नॉर्मलाइजेशन बोलती है कि एटॉमिसिटी होनी चाहिए. एटॉमिसिटी मतलब एक एक रो में, मतलब एक कॉलम में एक ही डेटा होना चाहिए. अगर तुम एम्प्लॉई हॉबी सेव कर रहे हो, तो अगर एम्प्लॉई की 5 हॉबीज हैं, तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि एम्प्लॉई हॉबी कॉलम के अंदर हॉबी 1, हॉबी 2, हॉबी 3, हॉबी 4 कॉमा सेपरेटेड लिखा जाए. नो. तो नॉर्मल फर्स्ट नॉर्मलाइजेशन क्या बोलता है, एटॉमिसिटी मेंटेन करने के लिए तुम एक और टेबल बनाओ एम्प्लॉय हॉबीज करके. उसके अंदर एम्प्लॉय आईडी हॉबी 1, सेम एम्प्लॉय आईडी अगेन हॉबी 2, सेम एम्प्लॉय आईडी अगेन हॉबी 3. लाइक अगर एम्प्लॉय की 5 हॉबीज हैं, तो 5 टाइम एम्प्लॉय आईडी रिपीट होगी उसमें, और 5 डिफरेंट हॉबीज जो है सेव हो जाएगी. यू गेटिंग माय पॉइंट? ऐसे एड्रेस टेबल में आप एक ही कॉलम, एड्रेस कॉलम में पूरा का पूरा स्टेट, सिटी, एरिया, पिन कोड लिखने के बजाय आप एक सेपरेट टेबल लो एम्प्लॉय एड्रेस, और उसके अंदर जो है एम्प्लॉय आईडी, देन एक कॉलम होगा एम्प्लॉय आईडी, एक कॉलम होगा स्टेट, एक सिटी का होगा, एक जिप कोड का होगा, एक गली नंबर होगा, राइट, एक एरिया होगा, एक कंट्री होगा, लाइक दैट. सो तुम देखो अभी एक एम्प्लॉय इन्फॉर्मेशन में से ही हमने 3 टेबल निकाल दी. एक एम्प्लॉय जिसमें मेन इन्फॉर्मेशन होगी, एक एम्प्लॉय हॉबी, और एक हो गई एम्प्लॉय एड्रेस. सो नाउ यू सी ऑन द फ्लाई नाउ वी गॉट द रिक्वायरमेंट ऑफ 3 टेबल. ऐसे अगर हम और डिटेल में जाएंगे तो हो सकता है 3 से 5 टेबल्स हो जाए, करेक्ट? तो ये नॉर्मलाइजेशन की वजह से होती है. सो एक सोल्यूशन था आर्किटेक्ट्स के पास इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने का कि लेट्स हैव अ फ्लैट टेबल. फ्लैट टेबल मतलब जैसे डेटा आया एज इट इज सेव कर दो. वो फ्लैट टेबल का कॉन्सेप्ट ही फ्यूचर में जाकर या रियल प्रेजेंट में जाकर NoSQL बना. तो फ्लैट टेबल का भी एक ड्रॉबैक था कि कोई स्ट्रक्चर तो है नहीं. फ्लैट टेबल का कॉन्सेप्ट भी फेल क्यों हो गया? बिकॉज देयर वाज नो स्ट्रक्चर. बट NoSQL का जो आइडिया है वो हिट क्यों हुआ? बिकॉज देयर इज अ स्ट्रक्चर. एंड व्हाट इज दैट स्ट्रक्चर नेम? टीम, इन NoSQL वी मेंटेन अ स्ट्रक्चर, वी डू मेंटेन अ स्ट्रक्चर. एंड व्हाट दैट स्ट्रक्चर कॉल्ड, व्हाट इज द फॉर्मेट of the data which we store? Object. Object format, which is JSON format. JSON format, like this. JSON format, right? Correct team? Okay. Now, did you understand what is MongoDB and why we need it? Why we need MongoDB? Because MongoDB has NoSQL, and now you understood why NoSQL, why knows NoSQL. So, ab iska matlab kya hai ki what we are saying? Are we saying that RDBMS will not be there in the future or in the present? No, this is not what we meant. RDBMS to hoga hi hoga, but ab jo current approach kya chalti hai ki ab Netflix hai. Netflix hai sabse acha example. Netflix hai, Amazon hai. So what they're doing is, acha. इन साइट्स पे सबसे ज्यादा तुम क्या करते हो? नेटफ्लिक्स पे या अमेज़न पे, व्हाट इज द मोस्ट फ्रीक्वेंट ऑपरेशन दैट यू डू? डिड यू बाय एवरी यू नो प्रोडक्ट दैट यू सी, और एवरी डिड यू ओपन एवरी मूवी दैट यू दैट केम अक्रॉस? अगर तुमने एक्शन मूवी सर्च किया तो क्या सारी एक्शन मूवी एक बार में, मतलब सारी एक्शन मूवी देखते हो? व्हाट इज द मोस्ट फ्रीक्वेंट ऑपरेशन दैट यू डू? Search, absolutely correct. Search. So in site owners को या architects को या in developers को, developers of Netflix or Amazon, what they need to make sure कि जब मेरा user कुछ search करे, I should be giving my user the best and the fastest result in no time. Correct? तो कैसे हम maintain, क्या हम maintain करते हैं? So the best architect solutions, you know, in such sites or in such domains are ki do tarah se database maintain kare. One database is RDBMS, where we store all the records as usual jaise hum karte hain, but we pushes the data to these NoSQL DBs as well. Or jaise for example, best example, today's deal Amazon par, today's deal ya Flipkart Snapdeal par, today's deal. Or best deal under 999, best deal under 1000, और Paytm पे जैसे आता ना today's mall, correct?
टूडेज ऑफर, तो इस तरह की सारी चीजें जो मुझे अपने होम पेज पे भरनी है, करेक्ट? क्या मुझे वो एसक्यूएल से लेने की जरूरत है? कांट आई डू समथिंग लाइक कि मैं इस तरह का सारा डेटा जो है वो नो सीक्वल में फिलअप कर दू, नो सीक्वल में पुश कर दू, एंड नो सीक्वल डायरेक्टली मेरे जो है साइट पर उस डेटा को प्रिंट कर दे. व्हाट डू यू से? व्हाट डू यू से गाइस? फास्टर होगा नहीं होगा? इंस्टेड ऑफ डिपिंग माई क्वेरी इन एसक्यूएल और मैं आज की टूडेज डील एसक्यूएल से उठाऊं, बेटर नहीं है मैं इसको अपने मोंगो डीबी या कोई भी नो सीक्वल डीबी में पुश कर दूं और वहां से साइट पर दिखाऊं? जैसे तुम आजकल अगर तुम नेटफ्लिक्स पे देखो, इफ यू सर्च नेटफ्लिक्स, सो ऑफकोर्स सर्चिंग विल बी थाउजेंड टाइम फास्टर. विजय, यस, एब्सोल्युटली करेक्ट. सो इफ यू सी नेटफ्लिक्स नाउअडेज, व्हाट यू सी ऑन नेटफ्लिक्स, यू सी द लॉबी, फर्स्ट ऑफ ऑल द गैलरी, and you see the lobby of different type of movies. Let's say action movies, movies that you have watched, movie that Netflix has suggested because you have watched these movies, correct? Movies by language. So ye data kahan se aa raha hai? Where these data are coming from? This is coming from your NoSQL structure, correct? Your NoSQL structure. Getting your point? ऐसे Amazon पे what the products what you see today's deal, hot deal, offers under 999, you know, electronics under 199, whatever deals you see, whatever data you see on Amazon, it all comes from you know, your NoSQL structure, and hence it is super duper faster, correct? In no time you can see anything whatever you want, and then तुम उसमें से कुछ भी select करते हो तो तुम्हारा नाउ वी सी द बिग पिक्चर और द फुल पिक्चर. नाउ लेट्स से यू सिलेक्टेड वन ईयरपॉड, यू गॉट ऑल द सर्च फ्रॉम योर NoSQL स्ट्रक्चर. ओके, तो द मोटिव ऑफ द डेवलपर्स और आर्किटेक्ट्स हैज मेट. जो यूजर है उसको इमिडिएटली सारा जो है रिकॉर्ड मिल गया ईयरपॉड्स का, ब्लूटूथ ईयरपॉड्स का, डिफरेंट कंपनीज, डिफरेंट सेलर्स, करेक्ट, डिफरेंट प्राइसिंग, सब उसे मिल गया. अब नेक्स्ट स्टेप क्या है? मैं एज अ यूजर हैव सिलेक्टेड वन, जैसे सोनी आईपॉड्स सिलेक्टेड, इट वेंट टू माय यू नो व्हाट यू कॉल इट माय बकेट, राइट? एंड फ्रॉम देयर आई से ऑर्डर. अब फ्रॉम हेयर योर नो सीक्वल हैज नो यू नो कनेक्शन अटैच्ड. आई मीन योर नो सीक्वल हैज नथिंग टू डू हियर. योर नो सीक्वल सपोज टू शो यू द डेटा in the quickest and fastest way that it has done. Ab jo tumhara kaam hoga, ab tumhara RDBMS involved hoga. So now when you say place order, correct, the data will go to your RDBMS order table, correct? Then when you say bill, so when order is placed and your bill is confirmed, now the bill will generate from RDBMS itself, right? Right, it has to update the inventory also, that one Sony iPod has been deducted from Amazon's inventory. So that also will be done in RDBMS itself, correct? Because that is all background process. So that your RDBMS, even if it takes time also, it's fine, no problem. Correct? Your order has been placed. Now whatever is happening, even if it is slow also, no worries. Correct? Yes. Tim, I guess you understood the whole concept. Am I right? Yes, sir. Yes, sir. So what is the use of RDBMS? What is the use of NoSQL nowadays, right? Ab tumhari jitne bhi mobile apps hai, all your mobile apps, which has, you know, quick and swift response time, it's all happening because of your NoSQL structure. Okay? So now you understood what is NoSQL or MongoDB, and you understood why we need NoSQL or MongoDB, correct? These are the companies that are using you know, your, what do you call, your MongoDB. You can see eBay, Google is one of it. Okay. Now we see how this Shutterfly, if I'm not wrong, this is this gives you all the images, right? Images, yes sir. SAP also, you see MongoDB. So now you see how we can, you know, have MongoDB at our system local.
just to you know practice around, and then we see quickly how we can do it on cloud also. Okay, so what I've done is mongodb.com is a site that you need to open. You go try and free, right? Here you need to fill your information. I mean, you need to fill your details, and that's how you will get the free try. I have done it. So let me show it to you. One second. Okay, let's sign in. Oops. Let's sign out from here. This is cloud. Oh boy, what happened? Try for free. Sign in. It says try running. Not be found. MongoDB.com. Ajay Shankar. Next. Login. Okay, I don't want the cloud version, I want on-premises. Okay, let me throw a link once again. On-premises, click on on-premises. On-premises, MongoDB, yeah. So on-premises, enterprise server, no. You don't want. I guess that would be the basic one. Let's download this one. Okay, so I have Windows server. I have Windows machine, so I can, I will be going for Windows. And if you have MacBook, so you can even go with the different platforms. So download. Again, it asks me for the information. Download now. I say business email Ajay Shankar, first name Ajay Shankar, company lessons, business phone, select the country. This is the UI flow. Come on. You have to save. Submit. Okay, so it is asking for. So I will download it over here. So it will take some time. Let me just show you.
I have already downloaded, if I'm not wrong. Let me just quickly check. Mongo, program files. No. No, it seems like I have also not installed it. So good. It will be fresh installation in front of you. And it will be live database interaction also in front of you. We'll just give a last try. Okay, so let's install. Accept, next, complete. Run the server as network user, run the server as local domain user. I guess whatever is selected, let's go with that. Let's not, you know, change anything over here. Install. Let it install. Okay, setup must update the files or services that cannot be updated while the system is running. If you choose to continue, reboot will be required to complete the setup. Okay, so we say okay, and this will reset my system. Okay, so after resetting again, we'll meet. Okay, right? So it has to restart, reboot my system. So once it will reboot, we'll connect again. Right?